मैं इस जख्म को इस अलाके में अपना स्वागत मानता हूँ इस जगह को अपना बनाने के लिए मुझे स्कार फेस को हराना होगा सबसे पहले तो मुझे इस जंगल को समझना पड़ेगा जो जितना मैंने सोचा था उससे कहीं मुश्किल है मुझे एक तम खामोश रहना पड़ेगा मुझे एक तम खामोश रहना पड़ेगा और करीब पहुँचना होगा कमाल है यह लंगूर है मुझे इन जानवरों से नफरत है यह वाकई जंगल का सेक्योरिटी अलार्म है कोई भी शिकारी दिखा नहीं कि यह चिलाने लगते हैं और मुझे तो इन्होंने डेड़ किलोमीटर दूर से ही देख लिया इन्हें समझ नहीं आ रहा कि मैं हूँ कौन जब तक मैं यहां से चला नहीं जाओंगा इनकी चीक्स चलाहट बंद नहीं होगी इस लंगूर को यहां फैंग कहा जाता है और इसकी वज़ा भी है यह गैंग का मुखिया है तुझे अंदाजा भी है कि मैं तेरी कितने भाई भतीजों को खा चुका हूँ यह छोटे-छोटे बंदर बड़े ही शरालती है जब कि मैं इनका शिकार भी नहीं करता आज के दिन भी कुछ ढंका खाने को नहीं मिला यह हिरन इतने नस्दीख है कि लगता है मैं इने पकड़ हिलूँगा मुझे इन बंदरों से छिपने का कोई तरीका ढूणना होगा लेकिन यह आसान नहीं है मेरी खाल इतनी अजीब है कि मेरे लिए यहां खास तोर पर अब शिकार करना एक बड़ी चुनोती बन जाता है क्योंकि कबीनी में सूखे का मौसम चल रहा है पेडों की पत्तियां जड़ चुकी है और जंगल को सूरज ने सुखा दिया है तो मैं सबको अलग ही नजर आ जाता है झाल झाल